ये भाई पार का कबूतर है, हल्का सा पुराने टेड में है। पार का रंग लगे हुए कबूतर को, गोल्डन कबूतर है। ये भी पार की मादी है, दोनों तरफ रंग लगे हुए भाई। बिल्कुल बॉर्डर के पार से कबूतर आए हैं। बहुत ही बढ़िया कबूतर, गोल्डन वगैरह, टैडी क्रॉस। ये डब वाली मादी, ये भी डब वाली मादी है, गोल्डन कबूतर है।